To understand rotational motion, first of all, we know there are two types of motion. Basically, one is where a particle moves in a straight line, that we call it as translational motion, or motion in a straight line or linear motion. When a particle is rotating about a given axis, when entire body is rotating about a fixed axis, then the part motion of that body is known as rotational motion. Example, you know, the motion of a fan, a rotating wheel, many other examples you can understand. Our planet itself is rotating about its own axis. The stars, the planets, they perform circular as well as rotation motion, revolving around some other body as well as rotating about their own axis. To understand this topic of rotational motion, we'll be coming across many new terms. So, first of all, we'll do one thing. We'll understand all these terms one by one. The first is a rigid body. What is a rigid body? Any body whose size or shape does not change on application of external deforming force is called as a rigid body. Or in other words, if the relative distances between any two particles of a body does not change, then such a body is referred to as rigid body. Yani ki agar koi body external force apply karne ke baad bhi apne size and shape ko change nahi karta hai, maintain rakhta hai, aise body ko hum rigid body bolte hain. Ya fir agar rigid ek aisa body jiske andar koi bhi do particles ke beech mein aapas mein jo size hai, distance hai, उसे हम रिलेटिव डिस्टेंस बोलते हैं. एक दूसरे के कंपैरिजन में जो डिस्टेंस होता है वो रिलेटिव डिस्टेंस. तो अगर दो पार्टिकल्स के बीच में आपस का जो डिस्टेंस है वो चेंज नहीं होता है, आप चाहे कितना भी फोर्स अप्लाई कर लो, तो ऐसे बॉडीज को हम क्या बोलते हैं? रिजिड बॉडीज. बेसिकली आइडियल रिजिड बॉडी डज नॉट एग्जिस्ट. ऐसा आइडियल रिजिड बॉडी तो कोई होती नहीं है, लेकिन फॉर प्रैक्टिकल पर्पजेस मोस्ट ऑफ द बॉडीज जो अपने साइज एंड शेप को मेंटेन करते हैं ऑन एप्लीकेशन ऑफ अ सर्टेन अमाउंट ऑफ फोर्स आर नोन एज रिजिड बॉडीज. फॉर एग्जांपल एन आयरन रॉड और वुड पीस ऑफ वुड और समथिंग लाइक दैट. ओके, मेटालिक पीसेस जो होते हैं ये सब सॉलिड बॉडीज हम या रिजिड बॉडीज कंसीडर कर सकते हैं. यू हैव टू रिमेंबर दिस थिंग दैट फॉर अ रिजिड बॉडी द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, angular velocity and angular acceleration for all the particles at a given instant of time are same. यानी कि अगर एक body rigid है तो किसी भी instant of time पे अगर आप उनका angular velocity, displacement और acceleration consider करते हो, it will be same for all the particles. That means all the particles will have the same angular velocity. Or all the particles will have the same angular acceleration at a given instant of time if the body is rigid. Okay, तो ये point हमेशा याद रखना, ये application हमें कई जगह पे काम आएगा. लेकिन अगर हम linear velocity या फिर linear acceleration या linear displacement की बात करें तो वो सारे particles के लिए अलग अलग रहता है, and it depends on the distances from the axis of rotation. एक बॉडी जितना एक्सिस से ज्यादा दूर होगा उसकी लीनियर वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी, उसकी लीनियर एक्सेलरेशन भी उतना ज्यादा होगा. सो द लीनियर वेलोसिटी, लीनियर एक्सेलरेशन या फिर लीनियर डिस्प्लेसमेंट विल डिपेंड ऑन द डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. व्हाट इज अ सिस्टम? अ रिजिड बॉडी यू कैन से इज एज अ सिस्टम, या फिर सिस्टम इज कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स ऑफ ऑल द पार्टिकल्स विच आर अंडर कंसिडरेशन या विच यू आर कंसिडरिंग, जिसकी आप मोशन को स्टडी कर रहे हैं, उस कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स को हम सिस्टम बोलते हैं. एंड व्हाट हैपेंस टू वन पार्टिकल विल बी हैपनिंग टू ऑल द पार्टिकल. मतलब सारे, अगर एक पार्टिकल रोटेट हो रहा है तो सारे पार्टिकल रोटेट हो गए. दैट मीन्स दे आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर. तो अगर एक सॉलिड मेटल लेते हो, एक पीस ऑफ मेटल लेते हो, तो वो पीस ऑफ मेटल में जो सारे पार्टिकल्स हैं उसको आप एक साथ कंसीडर करते हो, दैट मीन्स इट इज द सिस्टम अंडर कंसिडरेशन. फॉर अ सिस्टम यू हैव टू कंसीडर सेंटर ऑफ मास. अब अगर मैं सेंटर ऑफ मास की बात करूं, फर्स्ट ऑफ ऑल सेंटर ऑफ मास का डेफिनेशन क्या है? इट इज डिफाइंड एज अ पॉइंट एट विच द होल मास ऑफ द बॉडी सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. तो ये एक बेसिकली इमेजिनरी पॉइंट है.
जैसे अगर एक बॉडी है, हम उसका सेंटर ऑफ मास डिफाइन करते हैं, उस बॉडी को कट कर दिए दो इक्वल पार्ट्स में, तो दोनों पार्ट्स बॉडीज को अपने अपने अलग अलग सेंटर ऑफ मास हो गए। दैट मीन्स एक ही बॉडी के दो सेंटर ऑफ मास भी हो गए। तो इसका मतलब एक्चुअल में जो बॉडी स्टार्टिंग में आपने लिया था उसकी खुद की कोई सेंटर ऑफ मास एक फिक्स पॉइंट पे नहीं था, लेकिन उसके बहुत सारे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है। जैसे अगर आप इस बॉडी के देखते हैं, ये बॉडी मैंने लिया, अब इसमें मैं फोर्स अप्लाई करता हूं दो अलग अलग पोजीशंस पे, ओके, दो अलग अलग पोजीशंस पे इसमें फोर्स अप्लाई करके दिखाता हूं। फर्स्टली मैंने इसके सेंटर पे फोर्स अप्लाई किया, व्हाट यू कैन सी कि जब सेंटर पे फोर्स अप्लाई किया गया तो ये बॉडी सीधे आगे की तरफ बढ़ रहा है, ओके, दिस बॉडी इज मूविंग स्ट्रेट टुवर्ड्स द ट्रांसलेशनल मोशन परफॉर्म कर रहा है एक तरह से, लेकिन थोड़ा सा मैं इस फोर्स को साइड में कर देता। अब आप देख सकते हो कि ये बॉडी आगे भी बढ़ रहा है और थोड़ा सा रोटेट भी हो रहा है। तो एक चीज याद रखना, अगर कभी भी जो एक्सटर्नल फोर्स है और बॉडी की एक्सिस फिक्स्ड नहीं है, बॉडी का एक्सिस फिक्स्ड नहीं, जैसे डोर हो गया, डोर क्या होता है कि उसके इंजिस पे वो फिक्स्ड रहता है, ऐसा नहीं, ऐसे फ्री बॉडी है, और फ्री बॉडी के सेंटर ऑफ मास पे आपने अगर फोर्स अप्लाई किया तो बॉडी प्योरली ट्रांसलेशनल मोशन परफॉर्म करे, बॉडी ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे कि सारा का सारा जो मास है उसी पॉइंट पे है। बट इसी बॉडी को मैं कट कर दूं दो टुकड़े में तो दोनों के पास अपने अपने सेंटर ऑफ मास होंगे। इसका मतलब एक्चुअल में नहीं है, बट प्रैक्टिकली फॉर व्हेन यू डील विद अ बॉडी एंड यू अप्लाई अ फोर्स, देन द बिहेवियर ऑफ द बॉडी इज इफ द होल मास इज कॉन्सेंट्रेटेड एट दैट पॉइंट। अगर हमने फोर्स अप्लाई किया सेंटर ऑफ मास पे तो प्योरली ट्रांसलेशनल मोशन परफॉर्म करता है, जबकि अगर आप सेंटर ऑफ मास से थोड़ा लेफ्ट या राइट, यानी कि स्लाइटली अवे फ्रॉम द सेंटर ऑफ मास अप्लाई करते हो, देन द बॉडी परफॉर्म्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रांसलेशनल एंड रोटेशनल मोशन इफ इट इज फ्री, दैट मीन्स इट इज नॉट फिक्स्ड अबाउट एनी एक्सिस। तो सेंटर ऑफ मास हमें एक्चुअली एप्लीकेशन ऑफ फोर्स ऑन द बॉडी का इफेक्ट अंडरस्टैंड करने में हेल्प कर, सेंटर ऑफ मास हमें पता चल गया तो उसके सेंटर ऑफ मास के पोजीशन को फाइंड आउट करना, तो उसके लिए हमको डिफाइन फाइंड आउट करना है व्हाट इज द पोजीशन ऑफ सेंटर ऑफ मास ऑफ अ पार्टिकल सिस्टम। एक पार्टिकल सिस्टम है, अगर उसमें एन पार्टिकल्स है और उसके सेंटर ऑफ मास की पोजिशन वेक्टर आपको फाइंड आउट करनी है, देन लेट्स सी हाउ वी कैन डू। आप इमेजिन कीजिए कि ये बॉडी जो है इसमें n नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, m1, m2, m3, so on till mn, और हर पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर दिया है r1 बार, r2 बार, r3 बार एंड सो ऑन। जो सेंटर ऑफ मास है उसका पोजीशन वेक्टर r बार कैन बी गिवन बाय द फॉर्मूला m1 r1 बार प्लस m2 r2 बार प्लस m3 r3 बार प्लस so on till mn rn बार प्लस अपॉन m1 प्लस m2 प्लस m3 प्लस so on till mn। ये फॉर्मूला आपको हेल्प आउट करेगा फाइंडिंग द सेंटर ऑफ मास। अब सपोज आपको सिर्फ एक्स एक्सिस ही फाइंड आउट करना है उसका, तो आप क्या कीजिए, ये r1 r2 r3 को रिप्लेस कर दीजिए बाय x1 x2 x3, यानी कि उसके x कोऑर्डिनेट को डाल दीजिए, तो आपको सेंटर ऑफ मास का x कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। अगर आपको y चाहिए तो इसी फॉर्मूला में r की जगह आप y डाल दीजिए, आपको y कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, और अगर z कोऑर्डिनेट चाहिए देन यू डू द सेम थिंग कि रिप्लेस दिस r बार r1 बार r2 बार r3 बार बाय z1 z2 एंड z3 सो ऑन, सो यू विल गेट द z कोऑर्डिनेट। सेम फॉर्मूला विल बी एप्लीकेबल इन मोस्ट ऑफ द कंडीशंस। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेट अस कंसीडर अबाउट द सेंटर ऑफ मास के और क्या क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है। तो द पोजिशन ऑफ सेंटर ऑफ मास इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम चूज़न, यानी कि आपने कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या चूज किया उससे इस पोजीशन ऑफ सेंटर ऑफ मास को फर्क नहीं पड़ता है। इट डिपेंड्स ऑन द साइज शेप डायमेंशंस ऑफ द बॉडी, तो वो बॉडी के और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास कैसा है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ना कि आपने क्या कोऑर्डिनेट सिस्टम सिलेक्ट किया उसके ऊपर नहीं डिपेंड करता। द पोजिशन ऑफ सेंटर ऑफ मास डिपेंड्स ऑन द शेप ऑफ द बॉडी एज आई सेड एंड द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास। तो ये दो फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो सेंटर ऑफ मास है वो बॉडी के शेप पे और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास पे डिपेंड करेगा। इन अ होमोजीनियस सिमेट्रिकल बॉडी द सेंटर ऑफ मास कोइंसाइड्स विद द ज्योमेट्रिकल सेंटर और सेंटर ऑफ सिमेट्री ऑफ द बॉडी। इन अ होमोजीनियस सिमेट्रिकल
bodies, the center of mass coincides with geometrical center of symmetry of the body. यानी कि अगर body homogeneous है, यानी कि उसकी एक ही single चीज का बना हुआ है, हर जगह same है, उसकी composition कहीं change नहीं होती है, density same रहता है हर जगह, और body symmetrical यानी कि proper geometrical shape की है, तो उस geometrical shape का जो center होगा, center of symmetry होगा, वही बॉडी का सेंटर ऑफ मास होगा। जैसे एक सर्कुलर डिस्क है, सर्कल की तरह होता है, सर्कल का सेंटर ऑफ सिमेट्री क्या है, सेंटर है, तो उसका सेंटर ऑफ मास भी सेंटर पे होगा। स्पीयर हो गया, उसका भी सेंटर कहाँ पे होता है, एट द सेंटर। ज्योमेट्रिकल सेंटर सेंटर पे है तो उसका सेंटर ऑफ मास भी वहीं पे होता है। अगर आपके पास एक बॉडी से क्यूबॉइड है तो क्यूबॉइड का जो अपोजिट डायगनल्स, अपोजिट वर्टाइसिस को ज्वाइन करने वाले डायगनल्स होते हैं, उनका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा वो उसका सेंटर ऑफ सिमेट्री यानी सेंटर ऑफ मास भी होगा। राइट, एक अगर यूनिफॉर्म रॉड है तो रॉड का मिड पॉइंट जो होगा वही थिन यूनिफॉर्म रॉड है तो थिन यूनिफॉर्म रॉड का मिड पॉइंट जो है वो उसका सेंटर ऑफ मास होगा। तो यू कैन कंसीडर दिस फॉर एनी बॉडी which is having a proper geometrical shape, symmetrical geometrical shape you can say, and it is uniform in composition. Center of mass changes its position only under the translatory motion. There is no effect of rotatory motion on center of mass of the body. So, agar ek body translational motion perform kar raha hai, yani ki linear motion perform kar raha hai, to uska center of mass ka position change hoga. Agar बॉडी रोटेट हो रहा है अबाउट इट्स ओन एक्सिस, देन द पोजीशन ऑफ सेंटर ऑफ मास विल रिमेन द सेम। इफ द ओरिजिन इज एट द सेंटर ऑफ मास, अगर आपने सिलेक्ट किया सेंटर ऑफ मास को, ओरिजिन ले लिया, देन द सम ऑफ मोमेंट्स ऑफ मासेस ऑफ द सिस्टम अबाउट द सेंटर ऑफ मास इज जीरो। इन केस इफ यू हैव सिलेक्टेड द सेंटर ऑफ मास एज द ओरिजिन, देन द मोमेंट ऑफ मासेस at the center of mass will always be zero. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि summation of mi ri यानी कि m1 r1 plus m2 r2 plus m3 r3 plus so on will always be zero if the center of mass is at the origin. The system of particle of masses m1 m2 m3 so on till mn move with velocities v1 v2 so on till vn, then the velocity of center of mass can be given by the formula VCM. यहाँ पे ये क्या है? Center of mass का linear velocity is equal to sum of summation of MIVI upon summation of MI. In other words, इसी को आप elaborate करोगे, expand करोगे, तो M1 V1 plus M2 V2 plus so on till plus MN VN upon M1 plus M2 plus so on till MN. Same formula you can see can be applied for linear acceleration. So if a system of particle of masses m1, m2, so on till mn move with accelerations a1, a2, so on till an, then the acceleration of center of mass is given by the formula summation of miai upon summation of mi, that is m1, a1 plus m2, a2 plus so on till mn, an upon m1 plus m2 plus so on till mn, where a1, a2, an are the velocities with which the particles are moving, the acceleration of the particles, and ACM is the acceleration of center of mass. For an isolated system, external force on the body is zero. Isolated system मतलब ऐसा system जिसके ऊपर बाहर से कोई contact नहीं है, तो उसके ऊपर external force जो रहेगा वो हमेशा zero रहेगा. अब force is mass into acceleration यानी dv upon dt, that is going to be zero. Mass हमेशा constant होता है, इसका मतलब dv by dt constant होगा, जीरो होगा, और अगर dv by dt जीरो है तो v कांस्टेंट होगा। ऑलवेज रिमेंबर इफ डेरिवेटिव ऑफ अ पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी इज जीरो, देन दैट फिजिकल क्वांटिटी इज कांस्टेंट। तो अगर किसी का कोई भी फिजिकल क्वांटिटी की डेरिवेटिव आप निकालते हो और वो जीरो आता है, इसका मतलब है कि वो पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी कांस्टेंट होनी चाहिए। तो यहां पे रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी जीरो, दैट मींस वेलोसिटी शुड बी कॉन्स्टेंट। ये आगे भी याद रखना हमें प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम को प्रूव करने में काम। इफ अ बॉडी रोटेट्स अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स
through it, then angular displacement is produced for which the effort applied on it. This effort applied depends on mass and also depends on the distance from the axis of rotation where the forces are applied. अगर एक बॉडी अपने एक्सिस से रोटेट कर रहा है तो उसके अंदर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस होगा और ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करने के लिए उसके ऊपर कोई ना कोई एफर्ट अप्लाई हुआ है. दिस एफर्ट दैट यू अप्लाई ऑन दैट बॉडी विच प्रोड्यूसेस द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट विल डिपेंड ऑन द मास ऑफ द बॉडी एज वेल एज ऑन द डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. यानी कि मास का डिस्टेंस एक्सिस ऑफ रोटेशन से क्या है उस पर भी डिपेंड करेगा. ये जो फिजिकल क्वांटिटी है ओके इट इज यू कैन से एनालोगस टू फोर्स. फोर्स क्या काम करता है? बॉडी को ट्रांसलेशनल मोशन प्रोड्यूस करता है. फोर्स प्रोड्यूसेस ट्रांसलेशनल मोशन, उसी तरह टॉर्क प्रोड्यूसेस रोटेशनल मोशन. लेकिन बॉडी कितना मूव करेगा वो उसके मास पे डिपेंड करता है. बॉडी ट्रांसलेशनल मोशन कितना प्रोड्यूस करेगा वो मास पे डिपेंड करता है. उसी तरह बॉडी कितना रोटेट होगा, कितने स्पीड में रोटेट होगा, व्हाट एंगुलर डिस्प्लेसमेंट विल बी प्रोड्यूस व्हेन द टॉर्क इज अप्लाइड विल डिपेंड ऑन एन एनालॉगस क्वांटिटी टू मास व्हिच इज नोन एज मोमेंट ऑफ इनर्शिया. और ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, बॉडी के मास से भी और डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. दो चीजों पर डिपेंड करता है कि ये फोर्स जो है आपने कितने डिस्टेंस पे अप्लाई किया वो सब फैक्टर्स डिसाइड करेगा. An analogous quantity to mass in rotational motion is known as moment of inertia. So, moment of inertia basically एक ऐसा physical quantity है जो mass की. Moment of inertia का हम definition देख लेते हैं, उसके mathematical formula study कर लेते हैं and then we'll discuss this thing. So, moment of inertia आप देख सकते हैं यहाँ पे moment of inertia is equal to what? ये सारे चीजों को ऐड कर दिया आपने, इसका मतलब सम. और सम किसका किया आपने? दो चीजों को मल्टीप्लाई किया. ये है मास ऑफ द पार्टिकल और ये डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन, वो भी उसका स्क्वायर करके. इस मैथमेटिकल इक्वेशन को ही देखकर आप ये डेफिनेशन क्रिएट कर सकते. सी ओवर हियर इट इज डिफाइंड एज सम ऑफ, फिर सब प्लस किया हुआ इसके लिए, सम ऑफ प्रोडक्ट्स ऑफ. अभी किसका सम है तो ये चीजें जो मल्टीप्लाई करके आपने देखे लिखा हुआ, प्रोडक्ट्स ऑफ व्हाट? मास ऑफ ईच पार्टिकल एंड स्क्वायर ऑफ इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. व्हाट वी कैन से, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डिफाइंड एज सम ऑफ, सबके प्लस, प्रोडक्ट्स ऑफ, यू हैव मल्टीप्लाई टू टर्म्स, मास ऑफ ईच पार्टिकल, यू कैन सी m1 m2 m3 सबका यूज किया, मास ऑफ ईच पार्टिकल एंड स्क्वायर ऑफ देयर डिस्टेंसेस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. तो ये r1 r2 rn क्या है? पार्टिकल का डिस्टेंस एक्सिस ऑफ रोटेशन से क्या है वो. आई रीडिफाइन दिस. मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डिफाइंड एज सम ऑफ प्रोडक्ट्स ऑफ मासेस ऑफ ईच पार्टिकल एंड स्क्वायर ऑफ देयर डिस्टेंसेस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. अब ये प्लस को हम समेशन फॉर्म में लिख सकते हैं. यू कैन राइट दिस एज समेशन ऑफ MIRI स्क्वायर. ये जो फॉर्मूला है ये डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम के लिए चलता है. ओके, डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम यानी कि बहुत सारे पार्टिकल को इकट्ठा करके अगर एक रिजिड बॉडी बनाया गया है तो. जैसे अगर एक बॉटल के अंदर आपने सैंड रख दिया तो सैंड एनक्लोज्ड इन अ टाइट कंटेनर इज लाइक अ सिस्टम ऑफ डिस्क्रीट पार्टिकल्स. लेकिन जैसे एक मेटल पीस है वो कंटिन्यूअस बॉडी है, डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम आप उसको नहीं कंसीडर कर सकता. और ऐसे केसेस में आप इंटीग्रेशन का सिंबल यूज करते हैं. तो इंस्टेड ऑफ यूजिंग द समेशन सिंबल यू विल यूज इंटीग्रेशन ऑफ r2 dm, वेयर dm इज अ वेरी स्मॉल एलिमेंट ऑफ मास taken from the taken at a certain distance r from the axis of rotation. और r क्या है? इस element of mass का distance axis of rotation. वैसे जब आप integration आप करते हो तो आपको इसके limits upper and lower limit define करने पड़ते हैं और ये upper lower limit depend करेगा size of the body पे, dimensions क्या है उसके और position of axis of rotation क्या है. आपको लिमिट्स इस तरह से लेना है सो दैट द एंटायर बॉडी इज इंक्लूडेड विद इन दैट लिमिट्स.
हमेशा याद रखना ये जो लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन है उसको इस तरह से आपको सिलेक्ट करना है कि एंटायर बॉडी इज इंक्लूडेड विद इन द लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन। लेट अस सी फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया। तो जैसा मैंने आपसे कहा मूवमेंट ऑफ इनर्शिया इज व्हाट एनालोगस टू मास। मास लीनियर मोशन में क्या पोजिशन है उसका, क्या फिजिकल सिग्निफिकेंस है, पहले वो समझते हैं और उसके अंडरस्टैंड करने के बाद आप इसको मोमेंट ऑफ इनर्शिया को समझ सकते। बेसिकली अब आई गिव अ सिंपल एग्जांपल, यहां पे तो वैसे जो डेफिनेशन दिया वो आप देख सकते हो कि मास गिव्स अस द मेजर ऑफ इनर्शिया दैट इज द अमाउंट ऑफ अपोजिशन ऑफर्ड टू द चेंज इन स्टेट ऑफ रेस्ट और ऑफ यूनिफॉर्म लीनियर मोशन ऑफ अ बॉडी इन अ स्ट्रेट लाइन व्हेन एन एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड। तो मास हमें मेजर ऑफ इनर्शिया देता है, यानी मास इज एक्चुअली द क्वांटिटी ऑफ इनर्शिया यू कैन से। अब इनर्शिया क्या है, बॉडी का टेंडेंसी टू मेंटेन इट स्टेट। इनर्शिया आई कैन से इज द टेंडेंसी टू मेंटेन इट स्टेट, यानी अगर बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे रहेगा और अगर मूविंग है तो वो कंटिन्यू मूव करेगा इन अ स्ट्रेट लाइन। दैट टेंडेंसी इज कॉल्ड एज यू कैन से इनर्शिया। अब अगर बॉडी के स्टेट को चेंज करना है, यानी बॉडी रेस्ट पे है, स्टेट ऑफ मोशन जो इसका रेस्ट है उसे चेंज करना है, या बॉडी मूव कर रहा है उसे रोकना है, तो यू आर चेंजिंग द स्टेट ऑफ मोशन। तो चेंज करने के लिए, स्टेट को चेंज करने आपको फोर्स अप्लाई करना पड़ता है। अब ये फोर्स कितना अप्लाई करना पड़ेगा ताकि आप बॉडी को स्टेट को चेंज कर सको, वो डिपेंड करता है उसके मास पे, यानी कि मेजर ऑफ इनर्शिया। जैसे एक छोटा सा साइकिल है और उसे मूव करने के लिए कहा जाए तो कोई भी बच्चा बड़े आराम से उसे एक जगह से दूसरी जगह धक्का मार के रख सकता है, वेरी इजी, क्योंकि उसका मास बहुत कम है, उसकी इनर्शिया बहुत कम है, सो यू कैन वेरी इजीली मूव इट बाय अप्लाइंग अ वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ फोर्स। लेकिन अगर उस बाइक की जगह, साइकिल की जगह कार है और उस कार को आपको मूव करने के लिए कहा जाए, देन यू नो द अमाउंट ऑफ एफर्ट, आप शायद अकेले ना कर पाओ तो आप एक दो जन का हेल्प भी लिए, यानी बाइक के कंपैरिजन में कार की मास बहुत ज्यादा है, आप उसे अकेले नहीं मूव कर पा रहे तो उसका इनर्शिया बढ़ गया। अगर उसी कार की जगह ट्रक हो, उसका मास और ज्यादा है, तो या शायद एक दो जन मिलकर भी ना मूव कर सके, उसे मूव करने के लिए 7-8 लोगों के या 10 लोगों की जरूरत पड़ेगी, देन दे कैन मूव द कार। यानी जैसे जैसे मास बढ़ते गया, उसका मेजर ऑफ इनर्शिया, क्वांटिटी ऑफ इनर्शिया बढ़ते गया, उसकी टेंडेंसी टू मेंटेन इट्स स्टेट बढ़ते गई, और उस स्टेट को चेंज करने के लिए जो फोर्स अप्लाई किया आपने वो भी बढ़ते गया। यानी जितना ज्यादा मास उतना ज्यादा फोर्स आपको लगाना पड़ेगा उसके स्टेट को चेंज करने में। आप समझ लीजिए कि अ सिमिलर क्वांटिटी, ये मास का सिमिलर क्वांटिटी इन रोटेशनल मोशन इज कॉल्ड एज मूवमेंट ऑफ इनर्शिया। तो जो पोजीशन मास ऑक्यूपाई करता है ट्रांसलेशनल में, सेम पोजीशन ऑक्यूपाई करता है मूवमेंट ऑफ इनर्शिया इन रोटेशनल मोशन। यानी रोटेशनल मूवमेंट ऑफ इनर्शिया gives us the measure of a position that a body produces. So when an external torque is applied to change its state of rest or of uniform rotational motion. So moment of inertia kya hai? It is the measure of inertia that body opposes when body produces when an external torque is applied to change its state of rest or of uniform rotational motion. So, moment of inertia gives us the measure of opposition. It is the measure of opposition offered by a body to the change in state of rest or of uniform rotational motion when external torque is applied. Again, एक बहुत ही important चीज याद रखना, objectives में कभी कभार पूछ लेते हैं कि ये scalar है या vector है। तो moment of inertia याद रखे ना ही scalar है ना ही vector है, it is a new quantity which is called as what, tensor. इसे हम टेंसर क्वांटिटी बोलते हैं, ये ना तो स्केलर है ना ही वेक्टर है, ये क्या है, टेंसर क्वांटिटी, क्योंकि इट जस्ट डज नॉट डिपेंड नॉट ओनली ऑन द क्वांटिटी एंड द डायरेक्शन बट आल्सो ऑन ओरिएंटेशन। यानी कि आप एक ही बॉडी को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं मेजर करते हो, बल्कि इसका जैसे जैसे ओरिएंटेशन चेंज होगा, अभी ओरिएंटेशन का मतलब क्या है कि ये जो बॉडी है अभी इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप कई तरीके से मेजर कर सकते हो, इस एक्सिस से मेजर कर सकते हो,
ऐसे भी मेजर कर सकते हो, यहां पर भी मेजर कर सकते हो, ऐसे भी मेजर कर सकते हो। एक ही बॉडी का मूवमेंट ऑफ इनर्शिया कई ओरिएंटेशन में हमने किया, एंड जैसे जैसे ओरिएंटेशन चेंज हो रहा है वैसे वैसे इसके मूवमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू भी चेंज हो रही है। ऐसे क्वांटिटीज, अभी बॉडी एक ही है, इस बॉडी को हमने कुछ भी चेंज नहीं किया, ना इसका मास चेंज हुआ, ना इसके डायमेंशंस चेंज हुए, बट स्टिल इसके मूवमेंट ऑफ इनर्शिया कई है। वो डिपेंड कर रहा था कि आपने इसका मूवमेंट ऑफ इनर्शिया किस ओरिएंटेशन में मेजर किया। तो ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज को हम टेंसर क्वांटिटीज बोलते हैं। आपने इलास्टिसिटी में स्ट्रेस पढ़ा हो, तो स्ट्रेस इज ऑल्सो अ टेंसर क्वांटिटी। रिमेंबर, इलास्टिसिटी में जो आपने स्ट्रेस पढ़ा था वो स्ट्रेस भी क्या है, टेंसर क्वांटिटी है। तो ऐसे कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जो उसके पोजिशन, उसके ओरिएंटेशन पे डिपेंड करे, उसे हम टेंसर क्वांटिटीज बोलते हैं। व्हाट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग मूवमेंट ऑफ इनर्शिया? तो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल डिपेंड ऑन ऑल दीज फैक्टर्स दैट वी हैव मेंशन्ड। फर्स्ट इज द मास ऑफ द बॉडी, यानी बॉडी का मास चेंज करोगे तो ऑब्वियसली मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल चेंज, क्योंकि आपने उसका फॉर्मूला देख लिया था, एम आर स्क्वायर इंटीग्रेशन ऑफ आर स्क्वायर डीएम था। मास चेंज होगा, मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल चेंज। शेप ऑफ द बॉडी, बॉडी का शेप अगर आप चेंज, जैसे एक बॉडी सर्कुलर प्लेट है, उसको रिंग शेप बना दिए, उसको रॉड शेप में कन्वर्ट कर दिया, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज होगा। यानी क्या शेप में बॉडी है, दैट विल ऑल्सो डिसाइड द मोमेंट ऑफ इनर्शिया। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास अबाउट द एक्सिस ऑफ रोटेशन, यानी एक्सिस ऑफ रोटेशन के नजदीक है अगर मास तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगी, और एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूर है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा। तो मास का डिस्ट्रीब्यूशन एक्सिस ऑफ रोटेशन पे कैसे है वो भी डिसाइड कर। ओरिएंटेशन एंड पोजिशन ऑफ एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो मैंने आपको बताया ओरिएंटेशन क्या होता है, जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है उसका ओरिएंटेशन क्या है, उसका पोजीशन क्या है, दैट विल आल्सो डिसाइड द वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया। देन लेट अस अंडरस्टैंड वन मोर क्वांटिटी व्हिच इज कॉल्ड एज रेडियस ऑफ गायरेशन। अब ये रेडियस ऑफ गायरेशन क्या है, रेडियस ऑफ गायरेशन इट इज डिफाइंड एज दैट डिस्टेंस ऑफ एन इमेजिनरी पॉइंट फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन एट विच द होल मास ऑफ द बॉडी इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड such that it gives the same moment of inertia as the actual body about the given axis of rotation. So radius of gyration ka definition pehle yaad kar lijiye, it is defined as distance of an imaginary point from the axis of rotation. Yani ye ek distance hai, ab distance kahan se kahan tak, to from the axis of rotation se उस पॉइंट तक जहां पे आपने एज्यूम किया है कि होल मास ऑफ द बॉडी इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेट, हमने एजम्पशन किया है कि पूरी बॉडी का मास एक सिंगल पॉइंट में है, तो उस सिंगल पॉइंट का एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो डिस्टेंस होगा उसी को आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, सॉरी रेडियस ऑफ गायरेशन बोलते हैं। सच दैट कंडीशन भी अप्लाइड है उसमें, सच दैट इट गिव्स द सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया एज द एक्चुअल बॉडी, यानी कि उस पॉइंट मास का जब आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करोगे तो इट शुड बी सेम एज द बॉडी, एक्चुअल बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और इस पॉइंट मास का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या आना चाहिए, सेम आना चाहिए, एंड अबाउट द गिवन एक्सिस ऑफ रोटेशन, और उसी एक्सिस ऑफ रोटेशन पे एक्सिस ऑफ रोटेशन भी आप चेंज नहीं कर सकते। सो रिमेंबर दिस, radius of gyration is defined as distance of an imaginary point from the axis of rotation, distance of an imaginary point from the axis of rotation at which the whole mass of the body is supposed to be concentrated so as to give the same moment of inertia as the actual body about the given axis of rotation. Is axis of rotation pe ye ek rod रोटेट हो रहा है, कंसिडर अ थिन इमेजिनरी रॉड विच इज रोटेटिंग अबाउट दिस एक्सिस ऑफ रोटेशन, इस एक्सिस ऑफ रोटेशन पे ये रॉड रोटेट हो रहा है, तो इसका फॉर्मूला है आई इक्वल्स टू एम एल स्क्वायर अपॉन 12। तो ये रॉड का मिड पॉइंट है, तो इट इज रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू द सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू द लेंथ ऑफ द रॉड, वेयर एम इज द मास ऑफ द रॉड एंड एल इज द लेंथ ऑफ द रॉड।
ओके, देन इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ml स्क्वायर बाय 12। अब सपोज हम इमेजिन करते हैं कि ये पूरे रॉड को आपने एक सिंगल पॉइंट में कॉन्सेंट्रेट किया, एक सिंगल पॉइंट मास पे रखा, इस पॉइंट का डिस्टेंस अगर k है, ये इमेजिनरी पॉइंट है जहां पे हमने एज्यूम किया कि पूरे रॉड जो है उसको कॉन्सेंट्रेट करके एक सिंगल पॉइंट में हमने कन्वर्ट कर दिया, और इस सिंगल पॉइंट पे आपने पूरे मास को रखा इसी एक्सिस पे और एट ए डिस्टेंस k, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, एम के स्क्वायर। अगर ये वैल्यू एम के स्क्वायर और ये वैल्यू एम एल स्क्वायर बाय 12 दोनों सेम है, तो ये जो डिस्टेंस k है उसी को आप क्या करोगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या डिफाइन किया आपने, इट इज द डिस्टेंस, दिस डिस्टेंस k फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन टू एन इमेजिनरी पॉइंट एट विच द होल मास ऑफ द बॉडी सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड, सो दैट इट गिव्स द सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया एज द एक्चुअल बॉडी अबाउट द गिवन एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो अगर k रेडियस ऑफ गायरेशन है, m मास ऑफ द बॉडी है, तो हमेशा याद रखना फॉर्मुला विल बी गिवन एज I इज इक्वल टू एम के स्क्वायर। इफ m इज द मास, k इज द रेडियस ऑफ गायरेशन, तो बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप दोगे बाय द फॉर्मुला I इज इक्वल टू एम के स्क्वायर। फिजिकल सिग्निफिकेंस, अगेन इट डिपेंड्स ऑन सर्टेन फैक्टर्स दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड। याद रखना ये लेंथ है, तो इसका यूनिट क्या आएगा, एसआई यूनिट आएगा मीटर, डायमेंशन आएगा एल वन। सो फिजिकल सिग्निफिकेंस की बात करें तो इट डिपेंड्स ऑन मास ऑफ द बॉडी, बॉडी के मास पे डिपेंड करेगा, ग्रेटर द मास ग्रेटर विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यानी आई अपॉन एम के स्क्वायर, यू कैन सी मास पे डिपेंड करेगा, के विल डिपेंड ऑन मास, इट डिपेंड्स ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास ऑफ द अबाउट द एक्सिस ऑफ रोटेशन, इट डिपेंड्स अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास अबाउट एक्सिस ऑफ रोटेशन, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास कैसा है अबाउट एक्सिस ऑफ रोटेशन वो भी रेडियस ऑफ गायरेशन को डिसाइड करता है। शेप ऑफ द बॉडी, बॉडी का शेप क्या है, दैट विल ऑल्सो डिसाइड, देन ओरिएंटेशन एंड पोजिशन ऑफ एक्सिस ऑफ रोटेशन। नाउ ऑलवेज रिमेंबर, अगर के की वैल्यू बड़ा है इसका मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया लार्ज होगा। इसका एक और कंक्लूजन आप निकाल सकते हो, ग्रेटर द वैल्यू ऑफ के दैट मीन्स द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास इज फार अवे फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन। उसी तरह अगर के की वैल्यू स्मॉल है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगी, इसका मतलब ये निकलता है कि मास जो है वो एक्सिस के नजदीक है, यानी डिस्ट्रीब्यूशन इज क्लोज टू द एक्सिस ऑफ रोटेशन, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास इज क्लोज टू द एक्सिस ऑफ रोटेशन।